एक वेबसाइट के बाद तुम्हें भी दूसरे यूट्यूबर के वीडियो में जाके साउंड इफेक्ट के लिए कमेंट नहीं करने पड़ेंगे। एंड इस एक वेबसाइट में इतने सारे साउंड इफेक्ट है जिसे आपने सुने भी होंगे और कुछ ऐसे भी है जिनके बारे में तुम्हें पता भी नहीं है। इससे पहले ये वीडियो को लाइक करके अपने सारे क्रिएटर दोस्तों को भी शेयर कर दो। ये वेबसाइट का नाम है myinstant.com। यहाँ पर कुछ इतने सारे साउंड इफेक्ट सभी फ्री में अवेलेबल है। यहाँ पर तुम इन सारे बटन पर क्लिक करके सुनते जाओ एंड डाउनलोड करते रहो एंड तुम्हारी वीडियो में इन सभी की एडिटिंग मिनटों में बना देगी। इस वीडियो में बताई गई 4 वेबसाइट